Have you been experiencing pain during sex? Fear not, you are not alone. I'm here to offer you some practical solutions and tips and tricks so that you can make your sex life normal again. Hello and welcome back to GynaFit Living. I'm Dr. Riddhi Shah, obstetrician and gynecologist. And without further ado, let's start the video. So pain during sex can be due to n number of reasons. It could be physical, psychological, or even emotional factors. Now in the physical factors, it could be due to some vaginal infection, vaginal dryness, there could be hormonal changes or others. Now it's important to know all these causes so that we can pinpoint the root cause of your discomfort. Well, it's always best to consult a gynec. But beyond that, what can you do for yourself that doesn't cost anything to try? So let's explore some practical solutions that you can do at home to improve your sexual experience. So the first culprit could be vaginal dryness. Now, why does this happen? It could be due to childbirth, breastfeeding, menopause, very little arousal before sex, and a number of hormonal causes. So what can you do about it? Try using a water-based lubricant that you can easily find at your local pharmacy store. So it will make your sexual experience more comfortable. Okay, I can't stress this enough, but communication is the key to a happier sex life. Talk to your partner about what feels good and what doesn't. If you need your partner to go slow, then say so. You could also take some couple therapy sessions with a sex therapist or a counselor. Try to prolong your foreplay. It can really help in terms of lubrication. Also, you can try some other position, try role play, try some sex toys. Who knows what might work for you? You might be in for a surprise. You need to get familiar with the anatomy down there. Try self-exploration, for example, during a bath, so that it doesn't feel like a sexual exploration, but something normal that you do every day. So it will help you get familiar with the feeling of touch down there and reduce your hypersensitivity to a great extent. It will also help to release your anxiety. Next is pelvic floor exercises. Now just like your body needs exercise, the muscles down there need a workout too. So how to do this? Kegels exercises. So Kegels exercises can actually improve the blood flow down there, reduce the hypersensitivity, and make intercourse less painful. Also, it helps you with urinary problems, so it's definitely a win-win. If you want to know how to perform Kegels exercises and you need a step-by-step guide, I have linked a video down in the description box below, so please check it out. So stress and anxiety are two major culprits when it comes to painful sex. So you can just invest 10 minutes into meditation or deep breathing exercises, or just take a warm bath before sex. So this can help you to a great extent. Lastly, if you have any hormonal issues, then definitely your gynecologist can help you out by giving some hormone therapy. Now having said all this, please seek professional help in case you're having vaginal itching, burning, any vaginal discharge, cracks or ulcers in your genital area, or any rashes, lower abdominal pain. So if you have any of these, please see a gynec to get appropriate help. Remember that every individual is different. What works for one may not work for another. So be patient and give yourself time. If needed, please see a doctor and focus on your overall well-being. Thank you for joining me today. I hope you gained some valuable information. If you have any further questions or need additional information, please feel free to leave a comment below. If you like such videos, please subscribe to my channel, GynaFit Living. Take care and stay healthy. आपको सेक्स के दौरान दर्द का अनुभव हो रहा है?
डर नहीं, आप अकेले नहीं हैं। मैं यहाँ आपको कुछ व्यावहारिक प्रस्ताव देने आया हूँ, समाधान और टिप्स और ट्रिक्स, ताकि आप आपकी सेक्स लाइफ को फिर से सामान्य बना सकता है। नमस्ते और गायनाफिट लिविंग में आपका फिर से स्वागत है। मैं डॉक्टर रिद्धिशा, प्रसूति एवं स्त्री रोग विशेषज्ञ हूँ, और बिना किसी देरी के चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सेक्स के दौरान आपको इतना दर्द हो सकता है इन कई कारणों से, यह शारीरिक, मनोवैज्ञानिक या भावनात्मक कारक भी। अब भौतिक कारकों में यह हो सकता है कुछ योनि संक्रमण के कारण योनि का सूखापन, हार्मोनल परिवर्तन या अन्य कुछ भी हो सकता है। अब इन सभी कारणों को जानना जरूरी है, हम आपकी परेशानी का मूल कारण बता सकते हैं। खैर, स्त्री रोग विशेषज्ञ से परामर्श लेना हमेशा सर्वोत्तम होता है, लेकिन उससे परे आप क्या कर सकते हैं? अपने आप को जो कुछ भी प्रयास करने का कारण नहीं बनता है, तो आइए कुछ व्यावहारिक समाधान तलाशें जो आप कर सकते हैं अपने यौन अनुभव को बेहतर बनाने के लिए घर पर ही करें। तो पहला कारण योनि का सूखापन हो सकता है। अब ऐसा क्यों होता है? यह प्रसव, स्तनपान के कारण हो सकता है, रजोनिवृत्ति, सेक्स से पहले बहुत कम उत्तेजना और कई हार्मोनल कारण। तो आप इसके बारे में क्या कर सकते हैं? जितना संभव हो सके पानी आधारित स्नेहक का उपयोग करने का प्रयास करें। यह आपके स्थानीय फार्मेसी स्टोर पर आसानी से मिल जाएगा, आपके यौन अनुभव को और अधिक आरामदायक बना देगा। ठीक है, मैं इस पर ज्यादा जोर नहीं दे सकता, लेकिन संचार सुखी यौन जीवन की कुंजी है। अपने पार्टनर से किस बारे में बात करें, क्या अच्छा लगता है और क्या नहीं। यदि आप चाहते हैं कि आपका साथी धीरे धीरे चले, तो ऐसा कहें। आप कुछ युगल चिकित्सा सत्र भी ले सकते हैं किसी सेक्स थेरेपिस्ट या परामर्शदाता के साथ। अपने फोरप्ले को लंबा करने का प्रयास करें, यह वास्तव में स्नेहन के मामले में मदद कर सकता है। इसके अलावा आप कोई और पोजीशन भी ट्राई कर सकते हैं। रोल प्ले आजमाएं, कुछ सेक्स टॉय आजमाएं। कौन जानता है कि आपके लिए क्या काम कर सकता है? यहाँ आपको आश्चर्य हो सकता है। आपको वहाँ की शारीरिक रचना से परिचित होने की आवश्यकता है। आत्मन्वेषण का प्रयास करें। उदाहरण के लिए, स्नान के दौरान की यह यौन अन्वेषण जैसा नहीं लगता, लेकिन कुछ सामान्य जो आप हर दिन करते हैं, तो इससे आपको परिचित होने में मदद मिलेगी वहाँ टचडाउन की भावना के साथ, और अपनी अतिसंवेदनशीलता को काफी हद तक कम करें। यह आपकी चिंता को दूर करने में भी मदद करेगा। अगला है पेल्विक फ्लोर व्यायाम। अब जैसे आपके शरीर को व्यायाम की आवश्यकता है, वैसे ही नीचे की मांसपेशियों को भी कसरत की जरूरत होती है। तो यह कैसे करें? केगेल व्यायाम। तो केगेल के व्यायाम वास्तव में सुधार कर सकते हैं। वहाँ रक्त प्रवाहित होता है, अतिसंवेदनशीलता कम होती है और संभोग को कम दर्दनाक बनाए। साथ ही यह आपको मूत्र संबंधी समस्याओं में भी मदद करता है। तो यह निश्चित रूप से एक जीत है। यदि आप जानना चाहते हैं कि केगेल कैसे करें अभ्यास और आपको चरण दर चरण मार्गदर्शिका की आवश्यकता है, मैंने विवरण में नीचे एक वीडियो लिंक किया है, नीचे बॉक्स है, इसलिए कृपया इसे जांचें। आप तो तनाव और चिंता दो प्रमुख है। जब दर्दनाक सेक्स की बात आती है तो अपराधी। तो आप बस ध्यान में 10 मिनट का निवेश कर सकते हैं, या गहरी सांस लेने के व्यायाम करें, या बस पहले गर्म स्नान करें सेक्स, तो इससे आपको काफी हद तक मदद मिल सकती है। अंत में, यदि आपको कोई हार्मोनल समस्या है, तो निश्चित रूप से एक स्त्री रोग विशेषज्ञ आपकी मदद कर सकती है कुछ हार्मोन थेरेपी देकर बाहर निकालें। अब यह सब कहने के बाद, कृपया पेशेवर की तलाश करें। यदि आपको योनि में खुजली, जलन हो रही हो, तो मदद करें। आपके योनि स्राव, दरारे या अल्सर जननांग क्षेत्र, या कोई चकत्ते, पेट के निचले हिस्से में दर्द, तो यदि आपके पास इनमें से कोई है, तो कृपया उचित सहायता पाने के लिए किसी गायनेक से मिले। याद रखें कि हर व्यक्ति अलग है। जो चीज एक के लिए काम करती है, वह दूसरे के लिए काम नहीं कर सकती। इसलिए धैर्य रखें और खुद को समय दें। यदि आवश्यक हो तो कृपया डॉक्टर से मिले और अपने समग्र कल्याण पर ध्यान दें। आज मेरे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। मुझे आशा है कि आपको कुछ बहुमूल्य जानकारी प्राप्त हुई होगी। यदि आपके कोई और प्रश्न हो या अतिरिक्त जानकारी प्राप्त करने की आवश्यकता है, कृपया बेझिझक नीचे एक टिप्पणी छोड़ने के लिए। अगर आपको ऐसे वीडियो पसंद है, तो कृपया मेरे चैनल गायनोफिट लिविंग को सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।